मौलाना कारी मोहम्मद रफ़ीक ख़ान के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि हर वीडियो अब तक सबसे पहले पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमूमन जो है हिचकियाँ आती हैं और लोग परेशान हो जाते हैं जब आपको हिचकी आए। वयमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यामऊन, लिख कर प्लेट पर पानी से धोकर पिएँ। इंशाअल्लाह ताला चंद बात करेंगे आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। अल्लाह ताला हम पर फजल फरमाए।